फ्रेंड्स, जर्मन लैंग्वेज में बेसिक लेवल पे जो भी कनेक्टर्स आते हैं उसमें दो कनेक्टर्स को लेके जनरली कंफ्यूजन रहता है कई स्टूडेंट्स में, वो है आबर, जोंडर्न। तो दोनों का फर्क समझते हैं, मीनिंग समझते हैं। आबर का मतलब है बट एंड जोंडर्न का मतलब है रेदर। बट हमको फीलिंग ये आती है जैसे दोनों का मतलब बट निकलता हो। एग्जाम्पल लिखता हूं मैं, आप समझने की कोशिश करना। Er ist müde, müde, aber will nicht schlafen gehen. Aber er arbeitet weiter. Er ist mein Bruder. Er ist mein Bruder, aber er hilft mir nicht. Mir nicht. Er hat mir gesagt, aber er kommt nicht. Er hat mir gesagt, aber er kommt nicht. सो इन तीनों सेंटेंस में आबर आया। अब दो तीन सेंटेंस में जोंडन के लिखता हूं, फिर शायद आपको डिफरेंस कुछ समझ में आ जाए। एर कॉम्पनिस्ट, जोंडन इसको में रामफेट नेस्ट nach Goa, Jordan, er fährt nach Pune. Hast mir kein Geld gegeben. Jordan, ich habe dir gegeben. आई होप आपको ये डिफरेंस थोड़ा सा समझ में आया होगा, बट फिर भी मैं इसमें आपको थोड़ी सी और क्लैरिटी लाने की कोशिश करता हूं। आबर के केस में आपने देखा एयर इस्ट म्यूड है, आबर एयर आर्बाइटेड वाइटर। वो थक गया है लेकिन सोने नहीं जा रहा, और काम करना है उसको अभी। एयर इस्ट माइन ब्रूडर, वो मेरा भाई है लेकिन वो मेरी मदद नहीं करता। एयर हार्ट में गिजाक्ट अब एयर कॉम्पनिस्ट, यार उसने मेरे को कहा तो था लेकिन आ नहीं रहा। और जोंडन वाले में एयर कॉम्पनिस्ट, जोंडन इसको में ही इज नॉट कमिंग, वह नहीं आ रहा बल्कि मैं आ रहा हूं। तो बल्कि और यहां लेकिन हिंदी में है, ओके, लेकिन, बट, बल्कि, रेदर। राम fährt nicht nach Goa. Ram is not going to Goa. Jordan air fährt nach Pune. Rather he is going to Pune. Du hast mir kein Geld gegeben. Jordan, ich habe dir gegeben. I hope you got the point. पहले वाले में कोई बात है और लेकिन कुछ अलग हो रहा है एक्सपेक्टेशन से। बट जोंडन की खास बात यह है, जोंडन की खास बात यह है कि इसकी साइड में जो भी सेंटेंस बनेगा वो पहले जो हुआ है उससे या तो कॉन्ट्रास्ट में होगा, कॉन्ट्रास्ट, या फिर ये समझ लो उसका अल्टरनेट।
या तो कॉन्ट्रास्ट या अल्टरनेट उसका आपको इसमें दिखेगा। जैसे ही आप बोलते हो कि तुमने मेरे को नहीं दिया, मैंने तेरे को दिया है, तो ये कॉन्ट्रास्ट हो गया। ऊपर वाले में वो गोवा नहीं जा रहा, बल्कि वो तो पुणे जा रहा है, तो गोवा का पुणे अल्टरनेट हो गया। और एक और इंटरेस्टिंग बात है, जोंडन के केस में उससे पहले वाले सेंटेंस में कुछ ना कुछ नेगेट होना जरूरी है। आबर में भी हो जाए नेगेट, वो कोई बात नहीं है, लेकिन जोंडन के मामले में यह तय है कि पहले वाले सेंटेंस में कुछ ना कुछ नेगेट होगा, काइन या निश्चय, और उसके बाद वाले सेंटेंस में उसका कॉन्ट्रास्ट या अल्टरनेट आपको दिखेगा। थैंक यू फ्रेंड्स, कीप वॉचिंग द